हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के और आज आपके लिए एक और ऑसम वीडियो के साथ हाजिर हूँ। जैसे कि आपको पता चल गया होगा थंबनेल से कि ये वीडियो किसके बारे में होने वाली है। तो आज हम असेंबली और डिसअसेंबल करने वाले हैं कार 98 को, जो पबजी की काफ़ी फेवरेट स्नाइपर राइफल होने वाली है। असेंबल है ये, अब डिसअसेंबल करते हैं इसको। तो सबसे पहले इसका क्या करना है, चेक दी चैम्बर इज एम्प्टी है कि नहीं है। सबसे पहले हमारा एम्प्टी है भाई, कर दिया गया है, एम्प्टी नहीं था। तो उसको बोल्ट को हम निकालते हैं। सबसे पहले बोल्ट का ये जो लॉक होता है ना, इसको रिमूव द बोल्ट एंड द मैगजीन स्प्रिंग एड। चलो ये तो निकल गया। तो हमने इसका निकाल दिया है, बट निकाल दिया, मैगजीन निकाल दिया। अब बची है स्प्रिंग वाली वायर रॉड, ये हमने निकाल दी। तो अब हमें क्या करना है, इसको अनस्क्रू करना है हमें फायर पिन को। सबसे पहले हमें निकाल के ये करना है, और अब जो हमें करना है, सबसे पहले इसका ये अलग करना है, ये अलग करना है, और इसका ये अलग कर देना है। और अब हम आज असेंबली करने वाले हैं इसकी, सबको जोड़ के कार 98 का आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले इसमें हमें इसकी पिन की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये इसको अटकाया, स्प्रिंग इसमें लगाई, और ये लगाया इसमें, और इसको यहाँ पर डाला। सेकंड क्या करना है इसका, हमें ये हो गया आपका। फिर उसके बाद क्या करना है, अटैच द बोल्ट एंड द मैगजीन स्प्रिंग इन द आर्म। तो इसको हमने ऐसे डालना है। तो चलिए गाइस, अब हम फायर करते हैं। चलिए, तो फिट हो गया। चलिए अब देखते हैं इसके अंदर क्या क्या होता है। ये किया हमने रिमूव, तो उसको हम घुमा लेते हैं। सबसे पहले हम इसको, इसका जो बट होता है उसको हम पीछे खींचते हैं। देखिए ये खींचा, और दूसरी गन ये चली गई लोड। अब हम जब फायर करेंगे ना, फायर हो गया। दोबारा से हम देखते हैं, ये हमने बट को पीछे खींचा, और ये गई लोड। आप एक एक करके ऐसे भी भर सकते हैं। काफ़ी औसम है।